फाइनली हम आए हैं रिजॉर्ट पे काम करने के लिए। और ये यूनिफॉर्म तो हम ऑलरेडी पहनते हैं और इसके साथ साथ हमें ये शूज़ भी पहनने पड़े। आप लोग चेक कर सकते हैं, जो कि मुझे अच्छे नहीं लगे। आप लोग बताएं अच्छे हैं या नहीं। और ये हमने आउटडोर अभी तक उतारे हैं, ये एक आउटडोर और ये 2 आउटडोर और ये 3 और ये 4 और इधर काम हो रहा है केसिंग का। और ये केसिंग भी हमारे पास पड़ी हुई है, क्या साइज़ है।